फ्रेंड्स, नमस्ते। वेलकम टू स्ट्रेसलेस लाइफस्टाइल। आप सभी को मेरा स्वागत है। दोस्तों, हम सभी को पता है आजकल ये जुकाम, खांसी, बुखार के वजह से कितना ज़्यादा परेशान है हम सभी को। इसलिए मैं अभी एक ज़रूरी नेचुरल दवाई कैसे घर पे बन सकता है वो अभी मैं आप सभी को बताना जाऊंगी। पहले इसका सामान बता दूंगी। पहले ये पत्ता इंडियन बोरेज है। ये बहुत ज़रूरी है, खांसी जुकाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। इसलिए मैं मेरा घर पे रख दिया, गमला में मैंने रख दिया। ये इंडियन बोरेज है। मैं साइड में लिख लिया क्या क्या सामान चाहिए, मैं साइड पे लिख लिया। ये बीटल लीफ, पान का पत्ता है। पान का पत्ता हम सभी को पता है, खांसी जुकाम फिर बुखार के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। ये पान का पत्ता, फिर ये नीम का पत्ता है, ये तुलसी है। मैं ये चार पत्ते में जूस निकाल कर मैं मेडिसिन बनाना चाहूँगी। मैं आपको बता दूंगी। दोस्तों, आप नोट कर दीजिए क्या क्या सामान है। इसमें मैं मिक्सी नहीं यूज़ कर रही हूँ। ये ऐसा ओखली में यूज़ करना चाहूँगी। ओखली में सब मेडिसिन बनाना चाहूँगी। ये दवाई हम बहुत शुद्ध से बनाना है, इसलिए मैं मिक्सी जार यूज़ नहीं करूँगी। ये ओखली में मैं सब सामान मिक्स कर दूँगी। ये चार पत्ते मैं बता दिया ना पहले। ये नीम का पत्ता है। हम सभी को पता है नीम का पत्ता बहुत इम्पोर्टेंट है, एंटी बैक्टीरियल है। फिर ये जीरा है। ये सब सामान चार लोग के लिए। 1 स्पून जीरा, 4 काली मिर्च में ज़्यादा गर्मी नहीं होना है, इसलिए 4 काली मिर्च। फिर ये अजवाइन है, 1 चम्मच अजवाइन। ये हनी है। हनी में एक बड़ा चम्मच ले लिया। ऑब्वियसली स्ट्रेसलेस होम मेकिंग विथ किड्स। फिर ये थोड़ा छोटा छोटा सामान है, बहुत इम्पोर्टेंट था बच्चों के लिए, फिर बड़ों अडल्ट के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। ये इंडियन लॉन्ग पेपर है। ये स्वीट फ्लॉग है। ये स्वीट फ्लॉग ये हमारा हेल्थ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। फिर हम सभी ये सभी ना बहुत छोटे से ऐड करना चाहूँगी। ये टर्मरिक है। टर्मरिक, ये नटमेग, हम सभी को पता है नटमेग बहुत इम्पोर्टेंट है हमारा पेट के लिए। ये जिंजर है। एक छोटा पीस जिंजर अदरक ले लिया मैंने। ये ओक गाल, ये इसका नाम ओक गाल है। ये सभी हम थोड़े से ऐड करना चाहूँगी। मैंने इसमें लिख लिया ना, ऐड लिटिल बिट, ऐसा लिख लिया ना। स्वीट फ्लॉग, नटमेग, ओक गाल, टर्मरिक, इंडियन लॉन्ग पेपर, ये सभी मैं थोड़े से ऐड करना चाहूँगी। मैं आपको बता दूंगी मैं कैसे इसका जूस निकाल कर मेडिसिन बनाना चाहूँगी घर पे। बहुत बहुत इम्पोर्टेंट था। हम सभी को ज़रूर बताना चाहिए। मैं ऐसा ओखली में सब पत्ता डालकर
इसका जूस निकाल कर फिर ऐसा फिल्टर करने के लिए मैं एक शुद्ध से टवल ले लिया। पहले आपका हाथ अच्छा से धो दीजिए। ये सभी नेचुरल मेडिसिन हम हाथ में बनाना चाहूँगी, इसलिए हाथ अच्छा से धो दीजिए पहले। फिर मैं नीम का पत्ता 6-7 नीम का पत्ता मैंने ले लिया। ये इसका ओखली में डाल रही हूँ मैंने। सब पत्ता मैंने 4 पत्ता बता दिया ना, ये नीम का पत्ता, फिर तुलसी का पत्ता, फिर एक पान का पत्ता। इसका ये सिर्फ पत्ता निकाल रही हूँ मैंने। ये हमको नहीं चाहिए इसलिए मैं निकाल दिया ये इसने। फिर आप पत्ता यूज़ करना चाहूँगी, सिर्फ पत्ता में ये ओखली में डालकर जूस निकाल दीजिए। पान का पत्ता, नीम का पत्ता, फिर तुलसी का पत्ता, फिर इंडियन बोरेज मैंने बता दिया ना, मेरा गार्डन में मैंने बता दिया ना वो इंडियन बोरेज। फिर थोड़ा सा छोटा पीस अदरक, काली मिर्च, 4 काली मिर्च, 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच जीरा। ये सभी मैंने ये ओखली में डाल रही हूँ। डालकर अच्छा से जूस निकालना है। ये सब भी अच्छा से मिक्स करना जाऊंगी। ये मैंने बता दिया ना, ऐड लिटिल बिट, इसमें डाल दिया ना, ऐड लिटिल बिट स्वीट फ्लैग, नटमेग, ओगाल, टर्मरिक, इंडियन लॉन्ग पेपर, ये थोड़ा सा यूज़ करना है। मैं अभी सिर्फ इसमें जूस निकाल रही हूँ। वो सभी ऐड लिटिल बिट का सामान बाद में कैसे थोड़ा सा निकालना है वो बता रही हूँ। अभी मैं सिर्फ पत्ता का जूस निकाल रही हूँ। इसमें जीरा, अजवाइन, ब्लैक पेपर, काली मिर्च, फिर जिंजर मैंने डाल दिया। इसमें आधा ग्लास अच्छा से बॉईल करके रख दिया मैंने। फिर वो पानी ऐड कर रही हूँ जूस निकालने के लिए। वो बहुत गर्म ना होना है। अच्छा से कूल होने के बाद, बॉइल्ड पानी अच्छा से कूल होने के बाद इसमें ऐड कर रही हूँ आधा ग्लास पानी। ऐड करके अच्छा से जूस निकाल दीजिए। इसमें जूस अच्छा से निकालने के लिए मैं एक बर्तन में शुद्ध से एक शुद्ध कपड़ा डाल दिया। इसमें मैं ये जूस हम प्रिपेयर करके वो ओखली में डाल के जूस निकाल दिया ना, वो अभी एक बर्तन में शुद्ध कपड़ा डालकर ये जूस हम निकाल दिया ना, वो अच्छा से फिल्टर करना जाऊंगी। ये आपने ना फिल्टर में डालकर फिल्टर ना करना है। फिर फिल्टर वो चन्नी है ना, हाँ, चन्नी हम बहुत घर का सामान मैं यूज़ कर रही हूँ, इसलिए चन्नी में यूज़ नहीं किया था। सिर्फ ये बहुत शुद्ध टवल में डालकर अच्छा से जूस निकाल रही हूँ। आपका हाथ अच्छा से धोने के बाद ये मेडिसिन बनाना ज़रूरी है। फिर अभी मैं निकाल दिया। ये बहुत बहुत अच्छा मेडिसिन है। ये होम केयर रेमेडी है। खांसी, जुकाम, फिर
बुखार के लिए। अभी मैं ऐड लिटिल बिट का सामान स्वीट फ्लैग, पहले मैं टर्मरिक निकाल रही हूँ। ये हमारा पुराना का सामान है। इसमें आप सभी को पता है, पहले पुराना में ये सभी सामान ऐसा निकाल दिया, इसलिए मैं अभी ये यूज़ कर रही हूँ। ये हमारा साउथ इंडियन सब घर पे बहुत ज़रूरी है। ये अभी स्वीट फ्लॉग मैंने बता दिया ना, ये स्वीट फ्लॉग निकाल रही हूँ। दोस्तों आप देख लीजिए, बहुत बहुत छोटा सा इसमें मैं निकाल रही हूँ। स्वीट फ्लॉग, टर्मरिक निकाल दिया, दोनों निकाल दिया। बहुत बहुत छोटे से मैं निकाल रही हूँ। ऐड लिटिल बिट का सामान मैंने इधर लिख लिया ना, इसमें क्या क्या सामान है वो सब ऐसा निकालना है। ओगाल निकाल दिया मैंने। अभी नटमेग निकाल रही हूँ। नटमेग थोड़ा सा मैं ऐड कर रही हूँ इसमें। ये सब टाइप में हम ये सभी मेडिसिन, ये सब नेचुरल मेडिसिन शॉप्स में मिल जाएगा आप सभी को। आप इसमें अमेज़न पे भी मांग सकता है। अभी इंडियन लॉन्ग पेपर निकाल रही हूँ। ये सब आप देखो दोस्तों, ये सब कितना छोटा से ऐड कर रही हूँ मैंने। 4 लोग के लिए कितना छोटा सा निकाल दिया मैंने। ये बहुत है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। ये सब हम निकाल दिया। फिर इसमें जूस हम निकाल दिया ना, इसमें ये मेडिसिन्स भी, ये दवाई भी मैंने ऐड कर रही हूँ, इसमें डाल रही हूँ मैंने। आपका हाथ अच्छा से धोना पड़ेगा। पहले अच्छा से धो दीजिए हाथ। हाथ बहुत शुद्ध से होना चाहिए। आप सभी को बहुत बहुत इम्पोर्टेंट था ये मेडिसिन। हम घर पे ये बहुत हम घर पे सभी को मैं दे रही हूँ। इसमें मैं एक बड़ा चम्मच हनी डाल रही हूँ। हम सबको पता है हनी बहुत इम्पोर्टेंट था खांसी जुकाम फिर बुखार के लिए, फिर पेट के लिए भी बहुत अच्छा है। हनी का मेडिसिन वैल्यू हम सबको पता है। दोस्तों अभी ये होम केयर नेचुरल मेडिसिन, नेचुरल दवाई रेडी हो गया, तैयार हो गया। हम मैं इसमें डालकर बच्चों को भी दे रही हूँ। न्यू बॉर्न के लिए, फिर अडल्ट के लिए भी बहुत बहुत अच्छा है ये मेडिसिन। नेचुरल रेमेडी है। ये साउथ इंडियन में संग बोलती हूँ। इसमें बच्चों को भी दे सकता है। ऐसा इम्पोर्टेंट होम केयर टिप्स, पेरेंटिंग टिप्स, हेल्थी साउथ इंडियन रेसिपीज, स्ट्रेसलेस लाइफस्टाइल टिप्स के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरा हिंदी अभी सीख रही हूँ दोस्तों, सिर्फ आपके लिए। धन्यवाद।